वेलकम फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल नागालैंड जीनियस इलेक्ट्रॉनिक। दोस्तों आज आपको हम बताएंगे माइकोटेक की हाइब्रिड वाली इन्वर्टर के बारे में। और दोस्तों जब हम इसको ऑन करते हैं स्पीड में आप देख सकते हैं ये रिले की साउंड यहाँ पे ये देती है। दोस्तों ये प्रॉब्लम क्या हो सकता है इसके बारे में हम लोग समझेंगे। दोस्तों अगर मेंस बैटरी करे तो आपको समझ लेनी है कि जो इसमें इन्वर्टर में जो सप्लाई बन रही है एसी वोल्टेज, वो एसी वोल्टेज मेन जो इनपुट होती है वहाँ पे ये इन हो रही है। इसी वजह से वो मेंस को भी एक्सेप्ट करती है। फिर जब मेंस एक्सेप्ट होता है उसका फिर बैटरी पे चलती है, मेन को एक्सेप्ट करती है। तो इससे सबसे पहले हम लोग इसकी जो एसी का कोड है वायर, उसमें हम लोग जो है कि बल्ब लगा के चेक करेंगे। इसकी इनपुट में कहीं आउटपुट तो नहीं दे रहा है, देख सकते हैं आप। यहाँ पे हम बल्ब का वायर लगा रहे हैं, देख सकते हैं बल्ब जल गई है, यानी कि इसकी जो इनपुट सप्लाई है इससे भी ये आउटपुट दे रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने बोर्ड खोला है और इसमें रिले लगे हुए हैं। और ये जो देख रहे हैं ये ट्रांसफार्मर है, 3 वोल्ट इनपुट होता है, 3 वोल्ट आउटपुट होता है। और यहाँ पे ये चेंज ओवर का रिले है। और यहाँ पे हाई लो चार्जिंग के लिए या फिर आउटपुट आपका हाई लो ये होता है, आपका चार्जिंग हाई लो के लिए, ठीक है। और ये वाला रिले आपका प्रॉब्लम हो सकता है अगर मान लीजिए मेंस देते हुए भी अगर आपको मेंस में आउटपुट दे रहा है, ठीक है, तो ये रिले ख़राब होता है। तो हम लोग इसको रिले को पहले चेंज करेंगे या फिर इसको निकाल के हम लोग चेक कर लेंगे रिले ख़राब है कि नहीं, ठीक है। इसको हम लोग डिसोल्व करेंगे। दोस्तों ये जो रिले है ये चेंज ओवर के लिए है, यानी कि जब बैटरी भी चलती है तो डायरेक्ट इसकी आउटपुट देती है। जैसे मेंस आने पर जो है कि इसकी जो ट्रांसफार्मर की जो कोयलिंग है, कोयल में आपका जो है कि इनपुट हो जाता है मेंस, और उसके बाद में ये बैटरी को चार्ज करता है। दोस्तों इसमें जो है कि अगर ऐसा प्रॉब्लम आए तो आपको सीधा यही आपको रिले को चेंज करना है, ठीक है। इसके बाद में अगर नहीं हो रहा है तो इसके सामने आप देख सकते हैं ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, इसको आपको चेंज करना है। ये चेंज कर देंगे तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों ये जो रिले ख़राब होने पर क्या होता है, इसकी जो बैटरी पे जो आउटपुट होती है वो डायरेक्ट जो है कि आपका रिले थोड़ा इनपुट होके है और आपके जो कि आउटपुट में ये दे देती है। तो ये जब आउटपुट में दे देगी तो आपका ओवरलोड शो करेगा। हो सकता है कि आपकी ट्रांसफार्मर जल जाए, ये भी हो सकता है। तो अगर फ्यूज़ बार बार जा रही है इसकी इनपुट वाली, तो आपको इसे विशेषकर आपको ध्यान देना है, ठीक है दोस्तों। अगर इसको चेंज कर देंगे तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों ये मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अच्छा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना। दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों मेरे चैनल पे आप नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक उसके बगल में नोटिफिकेशन का बेल है, उसको क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो अपडेट पाने के लिए।